सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को ऐसे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। और मैं आपको ये एक वीडियो ये लाया हूँ। तोशिबा का वायरलेस स्टेरियो हेडफोन है। RJ मॉडल है इसका, RJD BT180H स्पोर्ट्स है। ठीक है, तो इसमें ब्लूटूथ और हेडफोन दोनों ही चला सकते हैं। ठीक है ना, इसमें वायर कनेक्ट करके आप हेडसेट के जैसे आप इसको यूज कर सकते हैं। और ये ब्लूटूथ भी है। ठीक है, तो इसका रेंज क्या है ब्लूटूथ का? 33 फीट 10 मीटर है। ठीक है ना, ये 33 फीट का है या 10 मीटर का है। और इसका कॉलिंग हावर है जो इसका 17 आवर है कॉल का। ठीक है, 17 घंटे इसको यूज कर सकते हैं ओनली कॉल पे। मैंने यूज भी किया है। ठीक है, ये तोशिबा का हेडसेट है। ठीक है ना, हेडफोन इस पे लिखा हुआ है। ठीक है, ब्लूटूथ है, तो ये बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। तो मैं सोचा इस पे आप लोगों को वीडियो बना दूं, एक आपको दिखाऊं। ठीक है, तो इसका म्यूज़िक का या वीडियो या जो भी देखना है आप नॉर्मल इसका 13 घंटे 13 आवर इसका प्ले मतलब आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका क्या क्या है इसका मैं दिखाता हूँ आपका परफॉर्मेंस और इसके अंदर क्या क्या रहेगा। तो आपको मैं ऑलरेडी इसको अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ। ठीक है, तो इसमें दो एक जैक है। ठीक है ना, जैसे एक इसमें प्लग इन करके और एक पे अपने फ़ोन में प्लग इन करेंगे तो सेम हेडफोन जैसा आप यूज कर सकते हैं, हेडसेट के जैसा। ठीक है, और दूसरा क्या है, दूसरा आपको जो ऑप्शन है ये ब्लूटूथ का ऑप्शन है। तो आपको देखिए कुछ लुक ऐसा है इसका। इसका जो लुक है ऐसा है, तोशिबा का है, लुक भी अच्छा है। और इसका साउंड के बारे में बात करें तो इसका जो ब्लूटूथ है उनका जो ब्लूटूथ से आप कनेक्ट करके इसका चलाएंगे तो इसका जो परफॉर्मेंस है बहुत ही बेटर है। ठीक है ना, जैसे आप हॉल में जाते हैं, सिनेमा हॉल में, तो आपको देखने को मिलता है कि 3D साउंड जैसा लिखता है लगता है ना। आप अगर इसको आप इस यूज करेंगे तो आपको इसका मतलब अच्छा से आपको पता चलेगा। ठीक है ना, तो ये 3D जैसा इसमें साउंड देता है। ठीक है ना, ओनली ब्लूटूथ में। ठीक है ना, और हेडफोन्स में आप जैसे हेडसेट के जैसा यूज करेंगे वायर कनेक्ट रखें तो इसका ये वाला लगा के यूज करेंगे तो नॉर्मल साउंड है। ठीक है, बस इसका ब्लूटूथ का जो है वो 3D के जैसा इसका साउंड आएगा। ठीक है ना, ये वायरलेस स्टेरियो हेडफोन है। ठीक है ना, तो इसका और जो है इसका ऑप्शन में बता देता हूँ। ये चार्जिंग का पिन है। ठीक है, DC इसको चाहिए 3.5 वोल्ट। ठीक है, 5 वोल्ट चाहिए। और ये जो हेडसेट जो बोल रहा हूँ हेडफोन यूज करने के लिए, ये हेडसेट है, ये 3.5 mm जो आता है। और यहाँ ये माइक है। ठीक है, बस। और ये जो बटन है प्लेबैक, यहाँ से जो है पुश भी हो सकता है, ऑन ऑफ भी हो सकता है। ठीक है ना, और यहाँ से साउंड कम बेस भी हो सकता है। और इसको प्लेबैक नेक्स्ट और फॉरवर्ड और प्रीवियस वो भी हो सकता है। यही है हेडफोन में, लेकिन मैं ये यूज किया, बहुत ही बेहतरीन है। आप भी इसको यूज करें, देखिए कैसा है। ये मैं इसको लिया हूँ सऊदी अरबिया में। ठीक है, सऊदी में। तो इसका जो प्राइस है बिना ऑफ़र का ये प्राइस है इसका 120 रियाल है। ठीक है, 120 रियाल। इसको आप ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। इसका मॉडल नंबर ये आप इसका ये है RJD BT180H स्पोर्ट्स का है। ठीक है, स्पोर्ट्स लेवल का है। इसका असेंबल हुआ है चाइना में, लेकिन इसका क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है। ठीक है, और इसका कुछ स्पेसिफिकेशन है जो मैं आपको बता दूं। तो इसका स्पेसिफिकेशन है जो ब्लूटूथ V4.2 रेंज 10 मैं पहले ही बताया था 10 मीटर या 33 फीट। ठीक है, फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स है 20 हर्ट्ज से 20 हर्ट्ज किलो हर्ट्ज। ठीक है, टॉकिंग टाइम अप्रूव है 17 आवर, वो बताया था पहले ही मैं। प्लेबैक टाइम है अप टू 13 आवर।
13 घंटे, ठीक है। और चार्जिंग इनपुट माइक्रो यूएसबी है, DC 5 वोल्ट, और चार्जिंग टाइम है 3 आवर। और वेट इसका नेट वेट है अप्रोवेक्स 134 ग्राम का, ठीक है। और इसके एक्सेसरीज इसके साथ में क्या देता है, यूएसबी चार्जिंग केबल देता है, ठीक है। ऑडियो केबल देता है, यूजर मैनुअल देता है, ठीक है। इसका मॉडल, इसका कलर ऑरेंज है, ये आपको देखने को मिल ही जा रहा होगा। और कुछ यहाँ पे आपको ये दिया है, रिसीव एंड आंसर द कॉल, लिसन म्यूजिक, प्ले पुश फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, वॉल्यूम कंट्रोल, एबल टू कनेक्ट ओवर टू ब्लूटूथ डिवाइस एट द सेम टाइम। मतलब 2 डिवाइस में इसको कनेक्ट कर सकते हैं एक साथ में, ठीक है ना। ये इसका है। और इसको मैं आपको बता ही दिया कि ये जो आपको दिया है प्ले पुश का है, सेंटर में है, ठीक है। और फॉरवर्ड है, वॉल्यूम है, राइट की तरफ है, ठीक है ना। इसमें सारा दिखा दिया है, यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, एक माइक, ये सब दिखा दिया, मैं आपको बता दिया, बस वही है। तो बस इतना ही था आपको दिखाना था इसका बहुत ही, अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहते हैं, लाइव करने के लिए, तो बहुत ही बेहतरीन इसका साउंड है। अगर पबजी खेलें इसके, तो थोड़ा सा भी अगर कोई इनेमी आपके पास हिल डुल रहा है, मतलब इधर उधर हो रहा है, तो आपको मालूम पड़ जाएगा, ठीक है। तो बस यही है, यही आपको बताना था। तो शिबा का आपका ये ब्लूटूथ है, वायरलेस स्टीरियो हेडफोन, तो बहुत ही बेहतरीन है। तो आप इसको अगर चाहे तो आप परचेज कर सकते हैं, ओके। तो बस यही है, यही आपको दिखाना था। तो अब थैंक्स, चलिए फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, टेक केयर ऑल ऑफ़ यू, बाय बाय।